क्या आप लोग स्नीजिंग करते हैं यानी छींकते हैं? तो आप में से कहें कि हाँ ये तो नेचुरल है, ये तो हम करते ही हैं। लेकिन आपको बता दूं कि अगर हम लोग छींकते हैं तो आप देखा होगा कि घर के जो बुजुर्ग होते हैं वो ब्लेसिंग करते हैं यानी आशीर्वाद देते हैं कि खुश रहो या फिर आपकी उम्र ज्यादा दिन तक जियो। ऐसा वो क्यों करते हैं? क्योंकि जब हम छींकते हैं तो हमारा हार्ट जो है वो 1 मिली सेकेंड के लिए वो रुक जाता है, इसलिए वो लोग हमको ब्लेसिंग देखते हैं। छींक के रिगार्डिंग आपको एक और फैक्ट बता दूं कि हम अगर छींक को ज्यादा कंट्रोल करते हैं तो हमारी एक रीढ़ जो है वो फ्रैक्चर हो सकता है और हमारा रक्त वाहिका यानी नर्व्स जो है वो टूट सकता है। इसलिए हमें छींक को कभी रोकना नहीं चाहिए। क्या आपको पहले ये फैक्ट पता था? अगर नहीं पता था तो इस चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें।